बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। चल चल मिंकू मोटे उतर जा, अब क्या इसमें बैठे रहेगा। लेट्स गो मिंकू मोटे, वाह। चलो नानी से बतियाओ थोड़ी देर, बहुत बढ़िया। बैठ जाओ तुम यहाँ पर। ये देखो मिंकू मोटे, तुम्हारी नानी भी तुम्हारी जैसे ही पद्दड़ है, मोटी। यार मिंकू एक बात बताओ, तुम्हारे घर में सब पद्दड़ ही पद्दड़ है क्या, सिर्फ तुम्हारी मम्मी और मिंकी को छोड़ के। चलो यहाँ पर मिंकू की मम्मी को भी उतार देते हैं। बहुत बढ़िया मिंकू की मम्मी, तुम भी यहाँ पर खड़े हो जाओ। लेट्स गो, बहुत बढ़िया। अरे मिंकी तुम भी आ जाओ यहाँ पर, जल्दी जल्दी से नानी से मिल लो, फिर हमें चलना भी है। चलो चलो बतिया लो, बहुत बढ़िया। उरी मामुनी कुड़ी बाबा, ये तो बड़ी जल्दी फ्री हो गए नानी से बतिया कर, बहुत बढ़िया। बहुत ही जल्दी कर दी इन्होंने तो यार। चलो चलो लेट्स गो, घर पर लेकर चलते हैं इनको। चलो चलो अपने अपने घर चलो, बहुत बढ़िया। चलो मिंकू दादा, अरे अरे नो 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 नो, ये क्या हो गया। ओहो, ये तो एक्सीडेंट हो गया इनका। नहीं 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 नहीं, ये क्या हो गया यार, ट्रैक्टर ने तो एक्सीडेंट कर दिया इनका। ओ नो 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 नो, ये तो मर जाएंगे। नहीं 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 नहीं, चलो किसी को हेल्प के लिए बुलाते हैं, नहीं तो ये तो मर ही जाएंगे मिंकू मोटा और उनकी मम्मी और मिंकी। तो इनकी हेल्प करनी पड़ेगी हमें, लेकिन यहाँ हेल्प के लिए कौन आएगा। ओहो, ये देखो कोई तो आया। ओ वाह, स्कूटर वाला बॉय। चलो चलो स्कूटर वाले बॉय, जल्दी से किसी को फोन लगाओ, तुम्हारे पास फोन होगा ना, फोन लगाओ जल्दी से पुलिस को। यहाँ इनका एक्सीडेंट हो गया, जल्दी से इनको बचाना है हमें। लेट्स गो जल्दी जल्दी फोन लगाओ। Help me! Help me! उरी मामुनी, मेरे 20 साल के तजुर्बा में इतनी फास्ट पुलिस कभी नहीं आई। चलो चलो पुलिस वाले अंकल, जल्दी इनकी हेल्प करो। इनको जल्दी से ट्रक के अंदर लोड करते हैं। लेट्स गो, इस ट्रक के अंदर सबको भर देते हैं ताकि इनको हम जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल लेके जाए। चलो चलो जल्दी से इन्हें लोड करवा देते हैं इस ट्रक के अंदर। सबसे पहले हम करवाएंगे मिंकू मोटे को। ये मिंकू मोटा ही सबसे बड़ा गधा गेंडा है, इसकी वजह से ही सारा एक्सीडेंट हुआ है। चलो मिंकू मोटे, सबसे पहले तुम आ जाओ, उसके बाद मिंकी। मिंकी तुम यहाँ पर पीछे बैठ जाओ, बहुत बढ़िया। उसके बाद मिंकी की मम्मी ये कोने में पड़ी हुई है, चलो इसको भी हम यहाँ पर रख देते हैं। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, वाह। चलो अब इन्हें हम हॉस्पिटल लेकर चलते हैं। लेट्स गो। उरी मामुनी, भगाओ जोर से, लेट्स गो। वाह, बहुत बढ़िया, वाह, पहुँच गए हम हॉस्पिटल। ओ नो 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 नो, ये आ गया हमारा हॉस्पिटल, बहुत बढ़िया। चलो अब जल्दी से इनको ये हॉस्पिटल की मशीन के अंदर डाल देते हैं ताकि ये जल्दी से जल्दी ठीक हो सके। चलो इस मशीन को खोलते हैं। लेट्स गो, वाह, बहुत बढ़िया। ये देखो बच्चों, इसके अंदर तो मशीन भी है, वेरी नाइस। चलो इस मशीन के अंदर इनको रख देते हैं सबसे पहले, जिससे कि ये सही हो जाए। लेट्स गो, पहले मिंकू की मम्मी को रख देते हैं। वाह, ये आ गई इसके अंदर, बहुत बढ़िया। उसके बाद किसे रखे, चलो मिंकी को रख देते हैं यहाँ पर इस मशीन के अंदर। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, ये आ गई मिंकी भी। अब कौन बचा, मिंकू मोटा गेंडा हाथी, ये नहीं आएगा, ये तो पूरी मशीन में ही नहीं आ रहा। चलो इसको हम यहीं पर रख देते हैं। लेट्स गो, अब मशीन को बंद कर देते हैं। वाह, अब इनका ऑपरेशन चालू हो गया, वाह, बहुत बढ़िया। चलो मशीन को खोल देते हैं। वाह, बहुत बढ़िया, ये देखो खोल देते हैं। वाह, वेरी नाइस। चलो सबको एक एक करके निकाल देते हैं। ओ, ये तो एकदम से सही से ठीक हो गए। वाह, चलो इनको वापस ट्रक के अंदर लोड कर देते हैं। वेरी नाइस, सबको लोड करके हम घर पे छोड़ आते हैं। लेट्स गो। पूरी मामुनी, 20 साल के तजुर्बे में हम इतना फास्ट घर कभी नहीं पहुँचे। ये देखो बहुत ही फास्ट पहुँच गए हम तो अपने घर। चलो बच्चों, आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलता हूँ आपसे कल, बाय। अगर आप सब्सक्राइब करोगे तो मेरी वीडियो आपके पास कल ऑटोमेटिक आ जाएगी, ठीक है, बाय। ओ नो नो नो, हमारे हेलीकॉप्टर के तो क्रैश हो गया, अब क्या होगा यार। ओह वाह, कोई तो आया, ये कौन है। ओह वाह, ये तो स्कूटर वाली गुड़िया है, वेरी नाइस। ओह देखते ये हमारी हेल्प करती है नहीं। हेलो स्कूटर वाली गुड़िया, क्या आप हमारी मदद कर दोगी। हमारा हेलीकॉप्टर इसके अंदर गिर चुका है, क्रैश हो गया है, तो प्लीज हमारी मदद कर दो। ओके ओके, मैं पुलिस को कॉल करती हूँ। Help me! Help me! अरे वाह, थैंक यू, बहुत थैंक यू मेरी तरफ से आपको। बहुत बढ़िया, आपने पुलिस के पास कॉल कर दिया है, वेरी नाइस। ओहो वाह, हमारी पुलिस तो आ भी गई है। वाह, ये देखो हमारी पुलिस आ भी गई है, बहुत ही बढ़िया। अब हमारी हेल्प हो जाएगी, वेरी नाइस। अरे ये क्या, ये तो गड्ढे में गिरी हुई है। रुको, मैं जेसीबी वाले के पास कॉल करता हूँ। Help me! Help me! मैंने जेसीबी वाले के पास कॉल कर दिया है, अभी वो आता ही होगा।
अरे अरे स्कूटर वाली लड़की, तुम तो यहाँ से चले जाओ, जाओ, तुम्हारी मम्मी तुम्हारा वेट कर रही होगी। जाओ जाओ जाओ, तुम यहाँ से चले जाओ, मैं इनकी हेल्प कर दूंगा अब। लेट्स गो, बहुत बढ़िया। ओहो, अरे वाह पुलिस अंकल जी, आपने तो अभी कॉल किया और जेसीबी आ भी गई। वाह बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। चलो चलो जल्दी से अब हम इनको निकालते हैं, लेट्स गो। जेसीबी का हमने इधर कर दिया है। वाह बहुत बढ़िया, चलो अब इसे रस्सी से बांध देते हैं जल्दी जल्दी से। वाह वाह बहुत बढ़िया, ये देखो हमने इसे रस्सी से बांध दिया है, वेरी नाइस। वाह चलो अब इसे खींचते हैं, लेट्स गो। खींचते हैं, चलो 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 चलो। वाह बहुत बढ़िया, और जोर लगाओ। वाह वेरी नाइस, जोर लगाओ और जोर से। वाह बहुत बढ़िया, खींचो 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 खींचो, वेरी नाइस। खींचो, जोर से खींचो और जोर से खींचो। वाह बहुत बढ़िया, खींचो खींचो खींचो। ओहो वाह वेरी नाइस। ये देखो बच्चों, इसने तो इसको निकाल दिया हेलीकॉप्टर को। वाह बहुत ही बढ़िया, वेरी नाइस। चलो चलो अब इस सुपरमैन को निकालने के लिए दूसरी कार बुला लेते हैं अपनी। वाह बहुत बढ़िया, चलो लो। वाह ओहो, ये देखो बच्चों, ये कितनी प्यारी कार है ये। लेट्स गो, चलो इसे हम वापस घुमाते हैं इधर से। वाह बहुत बढ़िया, देखो इसके टायर कितने बड़े बड़े टायर है इसके, वेरी नाइस। चलो इसे अब हम बांध देते हैं। वाह ये रहा हमारा सुपरमैन, ये देखो कैसे पानी में पड़ा हुआ है बेचारा। चलो चलो इसे भी हम इस रस्सी से बांध देते हैं, लेट्स गो। वाह बहुत ही बढ़िया, ये रही हमारी रस्सी। चलो इसे अब हम बांध देते हैं, लेट्स गो। चलो जल्दी जल्दी से इसे बांध देते हैं। वाह गाड़ी को तो हमने बांध दिया है, अब सुपरमैन को भी बांध देते हैं, चलो जल्दी से। वाह वेरी नाइस, ये बन गया। चलो इसकी टांग में इसको फंसा देते हैं, लेट्स गो। अब हमारी गाड़ी को खींचते हैं इससे। चलो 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 हमारे सुपरमैन को निकालो स्टंट कार, चलो चलो जल्दी से निकालो। वाह लेट्स गो, निकालो निकालो, चलो चलो जल्दी से निकालो इसे, लेट्स गो। चलो वाह बहुत बढ़िया, जोर लगाओ लगाओ जोर। वाह निकल गया निकल गया। ओ नो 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 नो, इसकी तो रस्सी खुल गई। चलो वापस बांध देते हैं इसको, अब की बार नहीं खुलेगा ये। चलो अब की बार इसके सिर में बांधते हैं इस रस्सी को। वाह ये बांध दिया हमने इसे, वेरी नाइस। चलो खींचते हैं अभी से, लेट्स गो। खींचो खींचो। ओ नो नो नो, फिर से रस्सी खुल गई। चलो दोबारा बांध देते हैं। वाह चलो अब दोबारा खींचते हैं इसे, लेट्स गो। ओहो वाह बहुत बढ़िया, इस बार तो इसने इसे निकाल ही दिया बाहर, वेरी नाइस। ओ नो नो नो, इसके ऊपर मत चढ़ो। ओहो अरे स्टंट मत दिखाओ यार, उस बेचारे के लग जाएगी नहीं तो। ओ नो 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 नो, ओ ये तो आगे पीछे जा रही है। चलो इसको तो हम खोल देते हैं। वाह बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। देखो इसको हमने बचा लिया है सुपरमैन को। चलो अब इसे हम यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। वाह यहाँ पर खड़े हो जाओ तुम, बहुत बढ़िया। अपने एरोप्लेन के पास खड़े हो जाओ, वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया। ओहो ये देखो बच्चों, कितना प्यारा सुपरमैन है। वाह ओहो ट्रक दादा, वाह चलो इन सबको इस ट्रक के अंदर रखते हैं, लेट्स गो। ओ ट्रक के साथ तो थोर दादा भी आए हुए हैं। वाह वेरी नाइस, चलो ट्रक को हम वहाँ पर ले चलते हैं। वाह बहुत बढ़िया, चलो चलो अब इस ट्रक के अंदर इस एरोप्लेन को रख देते हैं जल्दी जल्दी से। वाह बहुत बढ़िया, ट्रक को पीछे लाते हैं, लेट्स गो। ओहो थोर दादा आ गए यहाँ पर तो। वाह बहुत बढ़िया, चलो तुम दोनों बातें करते रहो, तब तक हम इस एरोप्लेन को ट्रक के अंदर रख देते हैं। वाह वेरी नाइस, चलो चलो इसको रख देते हैं इसके अंदर, बहुत बढ़िया। ये आ गया हमारा एरोप्लेन ट्रक के अंदर, वेरी नाइस। ये देखो बच्चों, कितना प्यारा एरोप्लेन था जिसका क्रैश हो गया, सो सैड यार। चलो अब इस स्पाइडरमैन को भी यहाँ पर रख देते हैं, बहुत बढ़िया। चलो थोड़ा दादा अब बैठ जाओ आपके ट्रक में और लेकर चलो इन्हें। वाह बैठ गए, वाह बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। चलो अब ट्रक को चलाते हैं, लेट्स गो। वाह ओहो बेबी, वाह बेबी के पास तो फोन भी है। वाह बहुत बढ़िया, ये देखो बच्चों, ये है हमारा गंजा बेबी, टकलू बेबी, वेरी नाइस। इसके पास तो फोन भी है। चलो इसको फोन मिलाते हैं, कहीं ये बात करेगा, लेट्स गो। ये अपने नानी से बात करेगा, चलो चलो कर लो अपनी नानी से बात। वाह बहुत बढ़िया, कर ली बात। चलो अब हमारे इस मोबाइल को रख देते हैं यहाँ पर, नहीं करी अभी तक बात, चलो कर लो कर लो। ओ नो नो नो, ये क्या हो गया? ओहो ये मोबाइल तो इसे मार रहा है। नहीं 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 नहीं, लगता है ये मोबाइल पागल हो गया है, ये बेबी से जबरदस्ती बात करवा रहा है। नहीं नहीं नहीं, जबरदस्ती बात मत करवाओ, बेबी का जब मन होगा तब करेगा। नहीं बेबी बात नहीं करेगा, नो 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 नो, जबरदस्ती नहीं। अरे अरे यार, ये तो जबरदस्ती बात करवा रहा है। नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं होता यार, ऐसे थोड़ी होता है कोई जबरदस्ती बात करवाता है। ये कौन है? ओहो ये देखो बच्चों, ढोल बजाने वाला लड़का। वाह ये देखो, ये तो ढोल भी बजाता है। वाह बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। देखो बच्चों कितना प्यारा ढोल बजाता है, लेकिन ये रुक क्यों रहा है बार बार ढोल बजाते हुए?
ओहो अब बजाने लग गया ये। वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया। कितना प्यारा बच्चा है ये, ढोल बजा रहा है जो। वाह, ओहो ये क्या है, रोबोट? ओ नो नो नो, ये तो गिर गया। चलो इसको दोबारा हम यहाँ पर रख देते हैं। वाह बहुत बढ़िया, इसे हम यहाँ पर रख देते हैं। ओ नहीं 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 नहीं, फिर से गिर गया यार ये तो। चलो इसको हम यहाँ पर रखते हैं। वाह ये देखो बच्चों, कितना प्यारा डांस कर रहा है ये। वाह बहुत बढ़िया, देखो कितना प्यारा डांस कर रहा है। नहीं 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 नहीं, फिर से गिर गए। चलो तुम यहाँ पर चलो। वाह ये देखो, बहुत ही बढ़िया, कितना प्यारा डांस कर रहा है ये। वाह वेरी नाइस, देखो बच्चों कितना प्यारा डांस करता है ये। ओहो ये क्या है, ट्रैक्टर? वाह बहुत बढ़िया। चलो ट्रैक्टर को हम यहाँ पर लेकर चलते हैं। ओ नो नो नो, इसने तो बेबी के ऊपर चढ़ गया है तो। ओ नहीं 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 नहीं, ये क्या हो रहा है? ओ नहीं नहीं नहीं, ये तो स्पाइडरमैन के ऊपर भी चढ़ रहा है। नो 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 नो, लगता है ये ट्रैक्टर पागल हो गया है। ओ नो, क्या हो रहा है यहाँ पर? ये ट्रैक्टर तो सबको मार देगा मुझे लग रहा है। नहीं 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 नहीं, इसके ऊपर मत चढ़ो ट्रैक्टर, ये सब मर जाएंगे अगर तुम इनके ऊपर चढ़ोगे तो। नहीं नहीं नहीं, ऐसी शैतानी नहीं करते। चलो चलो। ओहो स्पाइडरमैन को होश आ गया है। ओ नो नो नो, स्पाइडरमैन इसे गोली मार रहा है। लगता है स्पाइडरमैन को गुस्सा आ गया है। ओहो वाह, ये देखो बच्चों, स्पाइडरमैन ने तो इसे मार दिया है। ओ नो नो नो, ट्रैक्टर को फिर से गुस्सा आ गया। ट्रैक्टर ने स्पाइडरमैन को धो डाला है। वाह, ओ नहीं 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 नहीं, ये तो स्पाइडरमैन के ऊपर ही चढ़ गया पूरा ट्रैक्टर।